सैमसंग की टॉप लोडेड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आप दोस्तों के सामने है, बेहतरीन कंडीशन के अंदर, जो कि फॉर सेल है। कलर इसका आप दोस्तों के सामने सिल्वर है। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। 6.5 kg वॉशिंग मशीन, गुजरांवाला पंजाब इसकी लोकेशन है। 24,500 रुपये इसकी डिमांड है। इसके ओनर से रब्ते के लिए आप दोस्त इसके पहले कमेंट विजिट कर सकते हैं। शुक्रिया।